अस्सलाम वालेकुम डियर आपके फेवरेट मेडिकल इंफॉर्मेटिव चैनल दारुल हिकमत से मैं हूं प्रोफेसर शब्बीर अहमद हमारा आज का टॉपिक है जिगर गुर्दे और मसाने की कुदरती तरीके से सफाई करने का फन सीखिए हमारे जिस्म के अंदर जिगर गुर्दे मसाना इंतहाई अहम अफाल सर अंजाम देते हैं लेकिन आमतौर पर लोग इन्हें नजरअंदाज कर देते हैं और इनकी सेहत पर तवज्जो नहीं देते इस बेतवज्जही की वजह से इनकी सेहत खराब कर बैठते हैं इस वीडियो में हम गुर्दे मसाने को जहरीले मवाद से साफ रखने के लिए चंद अहम मशवरे आपकी खिदमत में अर्ज करेंगे और साथ ही साथ इस वीडियो के आखिर में एक सरप्राइज टिप भी दी जाएगी जो आपके लिए बहुत फायदा होगी इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल दारुल हिकमत को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ मौजूद बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें ताकि आपको इसी किस्म की हमारी आने वाली नई वीडियोस मिलती रहें तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक गुर्दे मसाने और जिगर को कुदरती तरीके से साफ करने का अमल इसमें सबसे पहले नंबर पर है नमक और सॉफ्ट ड्रिंक्स जी हाँ ये खाने आजकल हमारी रेगुलर लाइफ की खुराक में आम खाए जाते हैं लेकिन अगर आप सेहतमंद रहना चाहते हैं तो इनको एक हद के अंदर रहते हुए इस्तेमाल करें खास तौर पर चाय काफी सोडा ड्रिंक्स नमक और बहुत ज्यादा प्रोटीन वाले खाने इन खानों को अगर आप मुसलसल इस्तेमाल कर रहे हैं तो महीने में एक हफ्ता इन्हें बिल्कुल छोड़ दें और तरह साफ होने का मौका मिल जाए दूसरे नंबर पर है कावा कुदरत ने ऐसे बहुत से खाने पैदा किए हैं जो हमारे जिसम से फाजल मातों को खारिज करते हैं खास तौर पर कावा जिनमें ग्रीन टी अदरक का कावा दारचीनी का शामिल हैं। एक ऐसा फल है जो गुर्दों और मसाने की बहुत अच्छे तरीके से सफाई करता है इसलिए इस फल को किसी न किसी शक्ल में लाजमी इस्तेमाल करना चाहिए तीसरे नंबर पर है विटामिन और मिनरल्स विटामिन और मिनरल्स खास तौर पर विटामिन बी सिक्स ओमेगा 3 और पोटैशियम स्ट्रीट गुर्दों में पथरी नहीं बनने देते इनकी सफाई रखते हैं आप ये विटामिन और मिनरल्स खुराक के साथ सप्लीमेंट की सूरत में भी इस्तेमाल कर सकते हैं चौथे नंबर पर है जिसम और दिमाग की सेहत जिस्मानी और जहनी तनाव सेहत को बर्बाद कर देता है और आजकल ये बीमारी आम हो रही है जिसकी बड़ी वजह ورزش से दूरी और ट्रांस फैट वाले खाने जैसे बर्गर पिज़्ज़ा वगैरह और तले हुए खाने या ورزش को अपनी रूटीन का हिस्सा ना बनाना है इसलिए सबसे पहले ورزش को अपनी रूटीन का हिस्सा बनाएं ताकि हमारी बॉडी के साथ-साथ दिमाग भी तनाव को बर्दाश्त कर सके और आपके गुरते नसाने और जिगर का काम आसान हो सके पांचवे नंबर पर है दो दिन का किडनी क्लीनर प्रोग्राम मुनासिब खुराक और वर्जिश के लिए साथ साथ कुछ खाना ऐसा भी है जो आपके जिस्म से जहरीले मादों को खारिज करने की सलाहियत रखता हो अगर इन्हें एक खास तरतीब से इस्तेमाल किया जाए तो ये बहुत फायदेमंद साबित होते हैं दो दिन में गुर्दे साफ करने के लिए खाने की इस तरतीब को अपनाए नाश्ता सुबह के नाश्ते में सिर्फ जूस पिए जूस और इस जूस में पालक के कुछ पत्ते शामिल करके अच्छी तरह शेक बना लें और इससे नाश्ता करें इसके बाद है लंच लंच में भी चार ऐसी सब्जियां जिन्हें आप कच्चा खा सकते हैं किसी समुदी बनाने वाली मशीन या शेक करने वाले जग में डालकर अच्छी तरह शेक कर लें और इसकी समुदी बना लें और इससे लंच करें उसके बाद है डिनर इस खाने में सलाद वाली ऐसी सब्जियों का इंतखा करें जिनका रंग सब्ज हो और पेट भरकर इन्हें खाएं और इस खाने को सिर्फ दो दिन इस्तेमाल करके देखें नतज आप खुद महसूस करेंगे छठे नंबर पर है मसाने और जिगर की वर्जश मसाने के लिए कोई वर्जश भी होती है ये बात आपको हैरान कर सकती है लेकिन डॉक्टर ने केगल ने 1948 में खुतन के लिए मसाने की चंद ऐसी तश्किल दी थी जो आज भी इंतहाई कार आमद है डॉक्टर केगल के नाम से ये एक्सरसाइजेस आपको यूट्यूब पर तलाश करें और इन्हें अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं इसके अलावा मसाने की तरह जिगर की भी खास एक्सरसाइज आपको यूट्यूब पर मिल जाएगी जो जिगर के अफाल को बेहतर बनाकर इसमें से फाजल मादों को जल्द खारिज करने में मदद देती है सातवें नंबर पर है बोनस समूदी बनाने की तरकीब जी हां समूदी गुर्दों को साफ कर देती है से की सफाई के लिए एक कप कप बादाम वाला दूध, आधा ये सोया मिल्क से बनता है और आप इसे घर में भी खुद बना सकते हैं आधा कप पालक लेकर इसे अच्छी तरह शेक कर लें, फिर मजीद जायके लिए इसमें कोई फल शामिल करें जैसे सेब केला वगैरह और आप इसकी सलाहियत बढ़ाने के लिए इसमें हलवा कद्दू के बीज भी शामिल कर सकते हैं एक और समुद्री की तरकीब में आपको अर्ज करता हूँ आप एक कप सोया मिल्क लें, एक फ्रीज किया हुआ केला और आधा कप पालक लेकर अच्छी तरह शेक करें फिर इसका जायका और सलाहियत बढ़ाने के लिए इसमें ताज़ा फल शामिल करें और इस ड्रिंक को अपनी रोजाना की खुराक में शामिल करें इंशाअल्लाहुलाजीज इस तरह से आप अपने जिगर गुर्दे और मसाने के अफाल को अच्छी तरीके से अंजाम दे पाएंगे न सिर्फ ये कि अच्छे तरीके से ये काम करेंगे बल्कि इनकी कुदरती तरीके से सफाई भी हो जाएगी मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये इंफॉर्मेटिव वीडियो जरूर पसंद आई होगी इजाजत चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नई तिब्बी मालूमती वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज